तो दोस्तों यहाँ गाड़ी चलाना बड़ा मुश्किल हो रहा है, बहुत दिक्कत लग रही है, क्योंकि ये रास्ता 44 किलोमीटर तक यहीं ऐसा ही है। तो हमें बहुत टाइम लगने वाला है चोपटा पहुँचने के लिए। ये देखिए मेरे आगे सुरेंद्र और जितेंद्र जा रहे हैं। और यहाँ हल्की हल्की मुझे बूंदें लग रही हैं, कुछ बूंदाबांदी हो रही है शायद। ये देख सकते हैं आप नज़ारा, कितना शानदार व्यू है।